क्या आप जानते हैं रमजान की पहली रात कैसी होती है? जो सुनेगा उसकी रूह खुश हो जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब रमजान आता है तो आसमान के तमाम दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतानों को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है। और इस महीने की खास बात यह है कि हर नफल का सवाब एक फर्ज के बराबर और हर फर्ज का सवाब 70 फर्जों के बराबर कर दिया जाता है। हदीस में आता है, अगर बंदों को मालूम होता कि रमजान क्या चीज है तो मेरी उम्मत तमन्ना करती कि पूरा साल रमजान होता।